हेलो दोस्तों, नमस्कार। मैं आनंद राज आप सभी के लिए हम फिर से एक बहुत ही कमाल का वीडियो लेकर के आए हैं, जिसके देखने के बाद आपको बहुत ही मददगार महसूस होगा। तो गाइज, आज का वीडियो जियो फ़ोन 320 एफ ऑन हो या 220 एफ हो, कोई भी जियो का फ़ोन हो, उसमें आपका माइक प्रॉब्लम आते होंगे। जब भी कॉल करते होंगे तो देखते होंगे कि आपका रिश्तेदार बोलता है हेलो हेलो हेलो, और आप भी बोलते हैं इधर से हेलो हेलो हेलो, लेकिन आपका आवाज़ नहीं पहुंच पाता है वहां तक। तो गाइज, हो जाते होंगे आप लोग परेशान। तो इस परेशानी को छुटकारा पाने के लिए आप सभी के लिए हम एक वीडियो बनाए हैं, जिसमें आपका प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगा। तो गाइज, वीडियो को पूरा शुरू से अंत तक ज़रूर देखिएगा, तभी वीडियो को समझ पाइएगा। तो गाइस, चलिए इसका बात करते हैं। तो आप सभी को इस वीडियो के माध्यम से जियो फ़ोन में माइक प्रॉब्लम सॉल्व करके आपको दिखाएंगे। तो वीडियो पे पूरा बने रहें, और हमारे चैनल पे नए हैं तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, और साथ में बेल आइकन को ज़रूर दबाइएगा, ताकि आने वाली सभी वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक तुरंत पहुंच सके। धन्यवाद। तो वीडियो को लंबा ना करते हुए इस मोबाइल को प्रॉब्लम को सॉल्व करते हैं। तो चलिए मोबाइल के स्क्रीन में और दिखाते हैं आपको। गाइस, इस मोबाइल को फटाफट से हम ऑन करते हैं, ओपन करते हैं। देख सकते हैं। तो गाइस, इस माइक को हम सोल्डरिंग आयरन के माध्यम से निकालते हैं और नए लगाएंगे। तो देखिए, इसको हम हीट कर रहे हैं, कुछ समय लगेगा, वेट करते हैं। तो देख सकते हैं ये माइक निकल गया है। देख सकते हैं बहुत छोटा होता है, सोल्डरिंग आयरन में आपको नहीं दिखेगा। देखिए निकल गया है। अब इस पर हम न्यू वाला मैक लगाएंगे गाइज। तो देखिए, इसको हम बढ़िया से सोल्डरिंग को पेस्ट करते हैं और बढ़िया से क्लीन करते हैं। वेलिंग करते हैं। तो गाइज देखिए, यूनिवर्सल का ओरिजिनल जियो फोन का माइक है। तो इस पर हम लगाते हैं। इस पर हम जंपर वायरिंग कर चुके हैं, देख सकते हैं। जरा से भी करना है तो आ जाइए वीडियो में। तो देखिए दोस्तों, हम इस पर सोल्डरिंग कर रहे हैं। तो देख सकते हैं गाइज, ये लग चुका है माइक। तो देखिए, हम माइक को लगा चुके हैं। अब इस पर हम बटन वाला पत्ता लगाते हैं। और इस माइक को सही तरीके से यहाँ पर हम सेट करते हैं। और इसको हम बॉडी में सेट करते हैं। देख सकते हैं, हम इस मोबाइल को सेट कर रहे हैं। अब इस पे हम बैटरी लगा के और कॉल करके चेक करते हैं कि हमारा प्रॉब्लम सॉल्व हुआ कि नहीं हुआ। तो शायद बैटरी लो हो चुकी है, तो हम इस पर हम दूसरा वाला बैटरी लगा के ऑन करते हैं और आपको चेक करके बता दीजिए। मोबाइल ऑन हो चुका है, और हम कॉल करके भी देखें, मोबाइल सही तरीके ढंग से काम करने लगा है। तो हमारे शॉप में ज़रूर आइएगा गाइस, और कोई भी समस्या हो तो हमें कांटेक्ट कीजिएगा। उस सभी समस्याओं का
सॉल्व हम करेंगे। आनंद रजक आपकी सेवा में 24 घंटा उपलब्ध है। मेरा कॉन्टैक्ट नंबर है 7982790142। आप 24 घंटे में कभी भी हमें कॉल कर सकते हैं गाइज। तो दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। आज के लिए बस इतना ही। अगर हमारा वीडियो ज़रा सा भी अच्छा लगा हो तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और अपना छोटा भाई समझ के हमको सपोर्ट कीजिएगा। तो गाइज हम ऐसे ऐसे वीडियो लाते रहेंगे, सपोर्ट कीजिएगा, सब्सक्राइब कीजिएगा।